तो दोस्तों आज हमारे पास में आई है अल्टो गाड़ी। इस अल्टो में प्रॉब्लम ये है, जब हम सेल्फ लगाते हैं, सेल्फ लगाने के बाद में गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। स्टार्ट होने के थोड़े से तुरंत ही बाद आवाज़ आती है। अभी हम आपको आवाज़ सुनाते हैं किस चीज़ से किसकी नहीं है। अब देखो जैसे ही हम सेल्फ लगाएंगे आवाज़ सुनना आप। ये वाली आवाज़ है, ये वाली आवाज़ है। मैं फिर से दोबारा से सुनाता हूँ। सेल्फ खोल के चेक करते हैं सेल्फ में क्या दिक्कत है या सेल्फ की दिक्कत है किस चीज़ की, किसकी नहीं बनी रही। इस वीडियो को अगर जो वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। सेल्फ खोलने से पहले मैं बैटरी का टर्मिनल हटाना होगा, कोई सा भी एक ये हटा ले या कोई सा एक टर्मिनल हटा ले। जो हमारा सेल्फ का बोल्ट है 12 नंबर का, एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है, ये भी दोनों खोलते हैं चेक करते हैं। फिर प्लस इसमें जो हमारा सेल्फ है, सेल्फ के पीछे एक 12 नंबर की मोटी लीड है, एक नीचे इसका हॉर्न वाला क्लिप का थिम्बल है सोलेनॉइड वाले स्विच का, वो भी खोलते हैं। ये हमारा अल्टो का सेल्फ है, इसकी कंडीशन देख सकते हैं आप। अब इसको खोल के सारा चेक करते हैं क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है, क्या नहीं है। ये हमने अल्टो का सेल्फ खोल लिया है। एक तो मैं इसके कार्बन की सुई मिली है, वाली कार्बन बिल्कुल ख़त्म है। ये किसी एक गरारी है, ये फ्री होके चल रही थी जिसकी वजह से आवाज़ हो रही थी, और बाकी हमारा सब सिस्टम ठीक है। हमारी नवी गरारी आ गई, ये वाली नवी गरारी डालेंगे और भाई साहब ये लगाएंगे इसमें कार्बन। जो इसकी पुरानी गरारी थी, ये वाली इसकी पुरानी गरारी थी, इसमें एक प्रॉब्लम क्या हो रही थी, जो ये वाला था ये फ्री होकर घूम रहा था, ये वाला देख रहे हो ना, ये आगे से घूम रहा था। ये वाला जिसमें हम ये लगा रहे हैं ये नहीं घूमता, ये बिल्कुल नहीं घूमा। जिससे हम सेल्फ लगाते थे, सेल्फ लगाने के बाद में ये हमारा बैरिंग चलता है जिससे आवाज़ होती थी। ये वाली जो घूम रहा हमारा ये वाला, देखो ये हमारा बैरिंग टाइप घूम तो नहीं रहा है, ये बैरिंग टाइप घूम के आवाज़ करता था। ये हमारा नया है, ये नहीं घूमेगा। तो जो प्रॉब्लम थी इस गरारी की थी। तो अब पूरा सेल्फ हम ये पेट्रोल से धोते हैं। हमारा पेट्रोल कहाँ है, ये हमारा पेट्रोल रहा, इससे धोते हैं सारा सेल्फ। फाइनली हमारा सेल्फ हमने इंजन में फिटिंग कर दिया। अब देखते हैं सेल्फ लगा के क्या प्रॉब्लम आती है, हमारी प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं हुई। तो एक बार हम सेल्फ आपको ये लगा के चेक करते हैं बैटरी का टर्मिनल की क्या। तो फाइनली हमारी गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। अब फिर एक बार चेक करते हैं दोबारा से, सेल्फ लगा के दोबारा से चेक करते हैं। अब लगाने वाली है सेल्फ। पहले आवाज़ आ रही थी, अब नहीं आ रही है। प्रॉब्लम जो थी वो हमारी गरारी की थी। जो हमने कार्बन डाल लिया, कार्बन तो डलने थे, अपने 2 महीने बाद डलते। जब हमने इसकी पूरी सेल्फ की सर्विस कर दी है और साथ के साथ हमने गरारी की जो उसकी आवाज़ आ रही थी वो भी डाल दी है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।